हेलो फ्रेंड्स, हमारे इस यूट्यूब चैनल हेल्थ की दुनिया को सब्सक्राइब करने के लिए अपनी स्क्रीन पे दिए गए इस रेड कलर के सब्सक्राइब बटन पे जाकर क्लिक करें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को भी क्लिक करें जिससे आपको हमारे इस चैनल की सारी नोटिफिकेशन मिल सके। हेलो फ्रेंड्स, हमारे यूट्यूब चैनल हेल्थ की दुनिया में आपका स्वागत है। दोस्तों, जम्हाई और उबासी हम सब लेते हैं जब हमें नींद आती है, हम थकान ज़्यादा महसूस करते हैं, हम जम्हाई या उबासी लेते हैं। लेकिन कई बार कई लोग बहुत ज़्यादा जमाई लेते हैं। हम यही सोचते हैं कि उनको ज़्यादा नींद आ रही है, वह ज़्यादा थक गए हैं या वह बोर हो रहे हैं, इसीलिए वह जमाई ले रहे हैं। लेकिन दोस्तों, शायद आप यह नहीं जानते होंगे कि जमाई लेना सिर्फ नींद की निशानी नहीं है, थकान की निशानी नहीं है, बल्कि यह कई तरह की चीज़ों के, कई तरह की दिक्कतों का भी संकेत है। शायद इसके बारे में आप नहीं जानते होंगे। तो दोस्तों, आज हम आपको इसी बारे में जानकारी देने जा रहे हैं कि अगर आप बार बार जम्हाई लेते हैं, बार बार आप उबासी लेते हैं, तो यह नींद की या बोरपन की लक्षण नहीं है, बल्कि यह किसी और चीज़ के लक्षण है। हमारे शरीर की कई ऐसी दिक्कतें हैं जिनको यह दर्शाता है। तो आइए जानते हैं इनके बारे में। इससे पहले अगर आप हमारे चैनल के नए दर्शक हैं, आप हमारी वीडियोस पहली बार देख रहे हैं, तो प्लीज़ हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको हमारे इस चैनल की सारी वीडियोस की अपडेट्स टाइम टू टाइम मिलती रहें और ये बिल्कुल फ्री है। तो आइए जानते हैं कि जम्हाई देती है किन बीमारियों के संकेत, हमें क्या बताती है जम्हाई कि हमारे शरीर में क्या क्या दिक्कतें सामने आने वाली हैं। बहुत ज़्यादा जम्हाई या उबासी आने का संबंध हार्ट प्रॉब्लम से भी हो सकता है, जिससे हार्ट अटैक का खतरा भी बढ़ सकता है। इसीलिए अगर आपको भी ऐसी दिक्कत है तो आप तुरंत जाकर अपने हार्ट को चेक करवाएं। बार बार जम्हाई आना हाइपोथायराइडिज्म की निशानी हो सकती है। ऐसा शरीर में थायराइड हार्मोन के कम होने पर होता है। अगर आपको भी ऐसा लगता है कि आपको इस तरह की दिक्कत आ रही है तो आप प्लीज़ जाकर अपने थायराइड का टेस्ट ज़रूर करवाएं। एक बार कंफर्म ज़रूर करें कि आपका थायराइड लेवल नॉर्मल है या नहीं। मस्तिष्क में ऑक्सीजन का बहाव कम और कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा ज़्यादा होने पर फेफड़े संबंधित रोग हो सकते हैं। और जब हमारे मस्तिष्क में ऑक्सीजन का बहाव कम होता है तभी हम बार बार जम्हाई लेते हैं। जब हमारे शरीर में ऑक्सीजन का बहाव कम होता है तभी हमें ज़्यादा उबासी भी आती है और इसके पीछे हमारे मस्तिष्क में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा का ज़्यादा होना है। तनाव बढ़ने पर मस्तिष्क का टेम्परेचर बढ़ता है और जम्हाई आती है। इससे हमें ऑक्सीजन की पर्याप्त मात्रा मिलती है व दिमाग ठंडा रहता है। जब हम जोर से खुलकर जम्हाई लेते हैं तो हमारे शरीर में जो ऑक्सीजन की कमी है वह पूरी हो जाती है। और अगर हमारे शरीर में इसकी कमी हो गई है, हमारे शरीर का टेम्परेचर बढ़ गया है, तो यह जम्हाई के द्वारा पूरा किया जाता है। इसीलिए हमें बार बार जम्हाई आती है। यह सिर्फ नींद के लक्षण नहीं है, यह बोरियत के लक्षण नहीं है, बल्कि यह हमारे शरीर की कुछ और दिक्कतों, कुछ और चीज़ों के भी लक्षण हैं जो कि हमने आज आपको इस वीडियो में बताया है। अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं तो प्लीज़ नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर हमसे वह पूछ सकते हैं। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इसको लाइक करें, इसको शेयर करें और हमारे इस यूट्यूब चैनल हेल्थ की दुनिया को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।